नमस्कार जय जगन्नाथ। आशा करछि समस्ते भलरे थिबे। आज आम डिस्कसन करवा थंडा ज्वर काश प्रेगनेंसी समय हेले कौन कौन प्रिकॉशन नेबे, को सिम्पटम्स देखिले डॉक्टर पाखक जीवे। थंडा ज्वर काश नॉर्मल हुए सेटा को नेग्लेक्ट करि हबो, बट जदि आपनकर प्रेगनेंसी समय रे रहुछि ताले सेटा को नेग्लेक्ट करि हबोनी। आपनको केतेटा प्रिकॉशन मु कहिबी से गुड़ाक मानिले आपको थंडा ज्वर काश भल हो कौड़ा आपको सीरीयस सिम्पटम्स देखिले डॉक्टर पाखक जीवे से विषय आज डिस्कसन करवा। प्रेगनेंसी गोटे इम्यूनो कम्प्रोमाइज स्टेट। इम्यूनो कम्प्रोमाइज स्टेट कौन आपंकर इम्यूनिटी पावरटा बहुत लेस थाए प्रेगनेंसी समय को भी जिनस हो आपंकर परिस्रा इन्फेक्शन हो बा थंडा ज्वर काश हो सेटा सडनली आपको अफेक्ट करें। जदि कौन लोकर थंडा ज्वर काश होता कंटाक्ट आसुँच ताले आपको बहुत जल्दी अफेक्ट कर चांसेस थाए। से कौन करेंगे जदि किसी सेमती टाइप्र पर्सन सहित कंटाक्ट आसको चाहते मास्क यूज करेंगे। जदि आपको थंडा ज्वर काश हो डिपेंड कर प्रेगनेंसी कौ मास चली। जदि प्रथम 3 मास चलुची ताहले जदि एक्सेस सीवियर ज्वर आपको रही आबर्सन रिस्क आप रोचे। जदि शेष 3 मास होची प्री मैच्योर लेबर पेन जोटा आपंकर हुए सेटा हो जाए जोटा आप डेट न हवा आगु पेन हवाटा स्टार्ट हो जाए। जदि द्वितीय 3 मास भितर होची टिके रिलेटिवली सेफ अच्छी प्रथम 3 मास और शेष 3 मास भितर। आप जाना कि घरोई उपचार कौन कौन कले आपंकर जो थंडा ज्वर काश आम केमती कमे पारिबा। घरे कौन करें आपण ठंडा पानी न पीकी उषुम पानी करके पी पारे। आपन कौन करेंगे अदा वाला चा पी पारे जोड़ा नाली चा कहूँ आपंकर रेड टी करके अदा गोलमरीच तेजपत्र गुड़ा पकईकि टी पी पारे। बट क्षीर चा अवॉइड करेंगे। हलदी वाला क्षीर पी पारे, क्षीर रे हलदी फुटेकी सेटा पी पारे। आपन स्टीम इनहेलेशन नहीं पारे। गरम पानी फुटेकी आपन से सिनारेस्ट भाप कैप आसची कार्भल प्लस कहीकि ना नीलगिरी गोटे ऑयल आसची सेटा पकईकि आपन मुंड कवर करके कपड़ा रे दिन को मैक्सिमम 3 थर नहीं पारे। से भी कम रिलैक्स लगे। एबे तो वाइपराइजर भी मार्केट रे अवेलेबल अच्छी सेटा भी डायरेक्ट नहीं पारे आपण। और जदि अत्यधिक ठंडा वाला खाइबा बा खट्टा वाला खाइबा थंडा ज्वर काश टाइमिंग रे अवॉइड करेंगे। आपन जदि तंटी दरज लगुच तंटी किसी असुविधा लगुच सॉल्ट वाटर गार्गलिंग नहीं पारे बा बेटाडिन गार्गलिंग आपन जोटा गरम पानी फुटेकी से लुण पकईकि घड़ करेंगे गार्गलिंग करेंगे। यहाँ दिन को 2 थर 3 थर करेंगे। ये कले बेले बेले कौन हुए आमर ये जो एटी मैक्सिलरी साइनस अच्छी एटी फ्रंटाल साइनसेस अच्छी से कौन हुए जो ठंडा जो आपको ठंडा एक्सेस होती से दुटा ब्लॉक हो जाए। से केस कौन करेंगे आप गोटे कपड़ा उषुम करके से जगह सेक देवे। सेक देले आपंकर से जो ब्लॉकेजटा कम हो जाए है। केतरा सेफ मेडिसिन कहबी आप जदि ठंडा ज्वर काश होटा खाईपारे सब पारासीटामोल 650 क्रोसिन यहाँ खाईपारे। यहाँ सेफ अच्छी 100% सेफ अच्छी प्रेगनेंसी रे खाईपारे। मैक्सिमम 2 ରୁ 3 थर दिन को खाईपारे। जदि ठंडा एक्सेस हो छाड़ूनी ताले सेट्रिजिन टैबलेट खाईपारे। से कौन हुए आपको मैक्सिमम 5 दिन पर्यंत खाइबे से ठंडा जदि हो कमी पार। जदि आपको एंटीबायोटिक दरकार कि नहीं प्रथम आप डॉक्टर सहित कनसल्ट करेंगे मत एंटीबायोटिक दरकार कि नहीं। जदि एंटीबायोटिक दरकार पड़ुछि आपण अगुमेंटिन गोटे टैबलेट आसे बा एजिथ्रोमाइसिन ये 2टा सेफेस्ट अच्छी नहीं पारे। बट डॉक्टर सहित परामर्श कलापर ने मन इच्छा जमी आम आगुरी ठंडा हेले आपन जमी मेडिसिन स्टोर कहीकि मेडिसिन खाई नौले सेमती खाइबेनी बिल्कुल भी अवॉइड करेंगे। जदि को क्षेत्र में आपणकर हॉस्पिटल जीवा दरकार जदि मुझे जी घरोई ट्रिटमेंट आपको कहली से भितर जदि आपंकर कमुनी ताले केमती कौन सिम्पटम्स हेले घर को जीवे डाक्तरखाना को जीवे। जदि आपंकर जो ठंडा ज्वर काश बा सिम्पटम्स होची ठंडा काश बा 3 ରୁ 4 दिन भितर कमुनी बा आपको जदि ज्वर हो 24 घंटा भितर ज्वर बिल्कुल भी खसुनी बा कमुनी तो सही केस रे ता सहित आपको जदि सीवियर मुंड बिंधा हो एक्सेस मुंड बिंधा हो असह्य जदि आपको निश्वास नबार असुविधा लगुच जदि आपको तलपटे किसी ब्लीडिंग होची जदि अत्यधिक दुर्बल लगुच मुंड बुलाऊँच से केस रे आपण तुरंत जाकि डॉक्टर सहित परामर्श करेंगे। मे भी किसी असुविधा थाई परे आसिले हॉस्पिटल टेस्ट वगैरह करवा मेनली फीवरटा आपंकर
को कज सेटा फास्ट देखा पड़ो आपणकर बैक्टेरियल भी हो पारे वायरल भी हो पारे प्रोटोजुआल भी हो पारे वायरल वायरल फीवर हुए बाकी बैक्टेरियल आपणकर कलेरा हो पारे टाइफॉइड है सेटा देखा पड़ो बाकी प्रोटोजुआल आपणकर डेंगू बा मलेरिया हो पारे से सब देखिकी डॉक्टर तो आप ट्रिटमेंट स्टार्ट करेंगे बट से नेग्लेक्ट करके घरे रही माँ मैंने कहे कि हाँ ठंडा ज्वर टी रही बट जेहेतु प्रेगनेंसी मु स्टार्टिंग आपको कहली गोटे इम्यूनो कंप्रोमाइज स्टेट अच्छी आपन इम्यूनिटी बहुत लेस रोचे से आपको बहुत सारा प्रोटेक्शन नहीं कि रहीबार अच्छी ता सहित बेले बेले जदि आप सब जिनस को नेग्लेक्ट करके घरे रोचंती आपणकर कौन हम बेले बेले कौन हुए से निमोनिया को धरी पारे बा साइनोसाइटिस आपणकर धरी पारे से सावधान रहिबे जो सिम्पटम्स गुड़ा कहली जदि सेमती लगुच ताले आप इमिडिएटली आसिक देखेबे जदि ता सहित आपको निश्वास नबार असुविधा लगुच बेले बेले छाती धड़ धड़ लगे निश्वास नबार असुविधा लगुच सीवियर ज्वर होगी सीरियसली भी आसबे आप कफ सिरप नहीं पारे किंतु मेडिसिन स्टोर मागिकी कफ सिरप खाइबेनी जोटा डेक्सोमेथोर्पन कंपोजिशन जो कफ सिरप अच्छी से सेफ अच्छी प्रेगनेंसी खाई पारे बट आपंकर कोडिन कंपोजिशन रे जोड़ा कफ सिरप अच्छी से गुड़ाक अवॉइड करेंगे से अवॉइड कले आपण बेटर जदि आउ कौन करेंगे आप तुलसी पत्र महू सका खावाई चाहते खाली पेटर खाईपारे से भी आपंकर प्रिवेंट कर सहित भिक्स भेपर जोड़ा अच्छी आपंकर तंटी बा नाकरे से लगे पारे से अच्छी जदि आपंकर नाक बंद हो जाऊँगी नाक चोक हो जाऊँगी से सालाइन नाजाल ड्रप गोटे आसे से पकई पारे किसी असुविधा नहीं सहित आप जो कफ लोजेन्स चॉकलेट टाइप जोटा आसे से चोबई पारे से भी सेफ अच्छी प्रेगनेंसी किसी असुविधा नहीं थैंक यू सो मच जदि मो भिडियोटा भल लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे कहीं यहाँ सब्सक्राइब कले आपन को नेक्स्ट मुझे वीडियो अपलोड करी आपन को मिल जाव मु भाविली कि जेहेतु एबे नवेम्बर डिसेम्बर चलला बहुत विंटर हो बहुत पेशेंट भी आमर आसुँच ठंडा ज्वर काश नहीं तो ये जिनसटा भाविली कि किसी इनफर्मेशन जदि मुझे ताले जदि भल लगी लाइक करेंगे थैंक यू सो मच।